हेलो दोस्तों, हाल ही के समय में सर्दी बुखार नज़ला खांसी की समस्या बहुत ज़्यादा चल रही है। दोस्तों, ये सर्दी का मौसम है, इसमें ऐसी दिक्कतें देखने को मिलती हैं। तो सर्दी खांसी बुखार नज़ला को ठीक करने के लिए मैं आपको फुल ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ। इस ट्रीटमेंट को लेने से आपकी सर्दी बुखार नज़ला खांसी की प्रॉब्लम 1 से 2 दिन में ठीक हो जाएगी। सर्दी बुखार नज़ला खांसी के लिए आपको जो ट्रीटमेंट लेना है उसमें जेडी 250 mg 4 टैबलेट, ओमनाकोटिल 10 mg 4 टैबलेट, जियोडोल पी 4 टैबलेट, लीकोप एम 2 टैबलेट और सिरप आस्ताकाइन DX 100 ml लेना है। दोस्तों, जेडी 250 mg टैबलेट एक एंटीबायोटिक टैबलेट है। इसमें जो कंपोजिशन है एजिथ्रोमाइसिन 250 mg है। इसको मैनकाइंड फार्मा ने बनाया है। इसका यूज़ बैक्टीरियल इन्फेक्शन में, निमोनिया में, ब्रोंकाइटिस में, कान, गला, फेफड़ों के इन्फेक्शन में और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ के इलाज आदि में जेडी 250 टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और दोस्तों, ओमनाकोटिल 10 mg टैबलेट एक स्टेरॉयड टैबलेट है। इसमें जो कंपोजिशन है पेरिडनिसोलोन 10 mg। इसको मैक्लोड फार्मा ने बनाया है। ये मेडिसिन की पावर को बढ़ाने का काम करती है। इसका यूज़ एलर्जी, दमा, चर्म रोग, गठिया, हाथों में सूजन, ऑस्टियोआर्थराइटिस, सोराइसिस आदि में ओमनाकोटिल 10 mg टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और जियोडोल पी टैबलेट यह NSAID यानी नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ ग्रुप की मेडिसिन है। इसको इप्का फार्मा ने बनाया है। इसमें जो कंपोजिशन है एसिक्लोफेनिक 100 mg और पैरासीटामोल 325 mg है। इसका यूज़ दर्द, बुखार, रूमेटाइड अर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, मोच, मांसपेशियों में दर्द, सर दर्द, बदन दर्द आदि में जियोडोल पी टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और लीकोप एम टैबलेट इसको मैनकाइंड फार्मा बनाती है। यह एंटी एलर्जिक और LTRA यानी न्यूकोट्रिएन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट ग्रुप की मेडिसिन है। इसमें जो कंपोजिशन है लीवोसिट्राजिन 5 mg और मोंटेलुकास्ट 10 mg है। यह कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसका यूज़ एलर्जी के लक्षण जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, सूजन आना, आंखों से पानी आना, सांस लेने में परेशानी होना आदि के इलाज में लीकोप एम टैबलेट का यूज़ किया जाता है। इन टैबलेट के साथ में आपको एक कप सिरप भी लेना है जिसका नाम है आस्ताकाइन DX सिरप 100 ml। यह मैनकाइंड फार्मा द्वारा बनाया गया है। आस्ताकाइन DX सिरप में जो कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन 10 mg, फिनाइलफ्राइन 5 mg, क्लोरफेनिरामाइन 2 mg है। इसका यूज़ ड्राई कफ यानी सूखी खांसी में, सर्दी जुकाम, बंद नाक, खांसी, ब्रोंकाइटिस आदि में आस्ताकाइन DX सिरप का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको सर्दी बुखार नज़ला खांसी की प्रॉब्लम है तो आप इस ट्रीटमेंट को लें। इस ट्रीटमेंट को लेने से 2 से 3 दिन में आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। बात करें इनकी डोज की तो इन दवाओं को आपको लेना कैसे है तो जेडी 250 टैबलेट, ओमनाकोटिल 10 mg टैबलेट और जियोडोल पी टैबलेट को सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ लेना है। और जो लीकोपेम टैबलेट है इसको रात को एक बार सोने से पहले गुनगुने पानी से लेना है। और जो आस्ताकाइन DX सिरप है इसको 10 ml 3 टाइम गुनगुने पानी के साथ लेना है। दोस्तों, यह जो डोज है केवल 18+ वयस्कों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं है। दोस्तों, किसी व्यक्ति को दवाइयों से गैस की प्रॉब्लम होती है। अगर किसी को दवाई लेने के बाद गैस की प्रॉब्लम होती है तो पेंटॉप DSR कैप्सूल को खाली पेट ले सकते हैं। इसको लेने से दवाइयों से जो गैस बनती है वो नहीं बनेगी। अगर बच्चों को ये ट्रीटमेंट देना हो और बच्चा 10, 12 या 15 साल का है तो जेडी 250, ओमनाकोटिल और जियोडोल पी टैबलेट आदि सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ और लीकोप एम आदि टैबलेट रात को एक बार लेनी है। और आस्ताकाइन DX सिरप 5-5 ml 3 टाइम दे सकते हैं। दोस्तों, यह मेडिसिन प्रेग्नेंट वुमेन और ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन ना लें। अगर किसी व्यक्ति को इनमें से किसी मेडिसिन से एलर्जी है वो भी इन टैबलेट का यूज़ ना करें। दोस्तों, आप इन दवाओं को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से या हमसे संपर्क जरूर करें। आप हमसे इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम ID है MZ Health Official। वहाँ आकर बात कर सकते हैं। बिना डॉक्टर के पूछे इन दवाओं का यूज़ ना करें।
दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंडों में शेयर करें ताकि किसी को ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।